गया जी में लंगू राही पहाड़ी के झरना में अचानक तेज सैलाब आने से अफरा तफरी मच गई। झरने में मौजूद 6 बच्चियां बहने लगीं, जिन्हें युवाओं ने जी तोड़ कोशिश कर बचा लिया। घटना इमामगंज प्रखंड क्षेत्र की है। सभी बच्चियां सुरक्षित हैं, हालांकि एक बच्ची चट्टान से टकराकर घायल हो गई, जिसका इलाज चल रहा है। घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। काला睡觉。兄弟们，姑在干嘛？哎哎！Gemaya gemaya.